हेलो फ्रेंड्स, यदि बार बार गले में खराश होती है, सर्दी खांसी होती है और बलगम आता है तो हम कौन सा एक्यूप्रेशर पॉइंट यूज़ करें जो बहुत ही सिंपल हो और हर कोई कर सके। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी हथेली के इस उभरे हुए पार्ट को आपको आपस में क्या करना है, कुछ इस प्रकार से 2 से 3 मिनट रब करना है, गरम करना है। इस प्रकार आप रब करेंगे, आपस में रगड़ेंगे तो ये गर्म होगा। अलग अलग चीज़ें बताऊंगी मैं आपको। फर्स्ट तो आपको इस टाइप से करना है, सेकंड आपको यही उभरे हुए पार्ट को कुछ इस प्रकार से मसलना है। रब करें, 30-40 बार आपको रब करना है और फिर थोड़ा सा ऐसा प्रेशर दे करके, जैसे हम क्लैपिंग करते हैं वैसे ही आपको इस पार्ट को, दोनों पार्ट को आपस में इस प्रकार करना है। अब नेक्स्ट, तो ऐसे 4 प्रकार से आपको अपने हथेली के इन हिस्सों को रब करना है, जिससे आपके बार बार जो गले में खराश हो रही है वह होगी कंट्रोल, और जिन लोगों को खांसी आती है उसमें भी रिलीफ मिलेगा। डेली बेसिस पे 4 से 5 मिनट करें। यह एक्यूप्रेशर बहुत अच्छा काम करता है।